मयंक जी आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। मैंने इस शायरी को सिर्फ आपके लिए अपने प्यारे हाथों से लिखा है मयंक जी। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करते हैं। कब तक वो मेरा इनकार करेगा, कि मयंक जी कब तक वो मेरा इनकार करेगा। खुद टूट कर वो एक दिन मुझसे प्यार करेगा। प्यार की आग में उनको इतना जला देंगे, कि प्यार की आग में उनको इतना जला देंगे कि इजहार वो मुझे सारे बाजार में करेगा।